ग्रीटिंग्स फ्रॉम ब्रेन स्पाइन एंड जॉइंट क्लिनिक। इस वीडियो में मैं आपको वो टेक्निक बताने वाले हैं जिससे आप अपना कफिंग को और स्मूथली कर सकते हैं। बहुत लोगों में ये प्रॉब्लम होती है कि म्यूकस स्पूटम अंदर जमा है और वो अच्छे से ड्रेन नहीं होता है, बाहर नहीं आ रहा है। उनको फ्लेगम अंदर डिपॉजिट है, कंजेशन है, बट कफिंग कंफर्टेबल नहीं है। कफिंग करते हैं तो जो गले में खराश है, जोर ज़्यादा लग रहा है, जिसको कहते हैं कि अनकंफर्टेबल सेंसेशन आती है, दर्द होता है फिर थ्रोट में। ऑल्सो जिनका एक्सक्रीशन पावर इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, फोर्स्ड एक्सपीरेशन इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, वो लोग। एंड जब कोविड हो चुका होता है तो उस टाइम पे जो कंजेशन होता है वो इतना कंफर्टेबली नहीं निकलता है, नॉर्मल कफ की तरह बाहर हम एक्सक्रीट नहीं कर पाते हैं, कफ नहीं कर पाते हैं। सो ये एंड ऑल्सो एल्डर जो हैं, एल्डर लोग हैं, बुजुर्ग हैं, उनमें ये प्रॉब्लम होती है क्योंकि उतनी फोर्स लगाने की कैपेसिटी एब्डोमेन में नहीं होती है, उतना पुश नहीं कर पाते हैं और कफ नहीं अच्छे से हो पाता है, क्लियर नहीं हो पाते हैं। सबसे पहले इसमें क्या करना है, इसको सबसे पहले हम कहते क्या है, ACBT टेक्निक। ACBT टेक्निक में ए से याद रखें कि एयर को अंदर भरना है और ब्रीथ से ब्रीथ आउट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले गहरा सांस अंदर भरेंगे और उस सांस को हम रोकेंगे। 1 2 3 4। अब हम करेंगे हफ, पेट से जोर लगेगा। ये हम दोबारा भी रिपीट करेंगे। पेट से जोर लग रहा है लेकिन कफ से कम लग रहा है, सो इसको हाफ कफ भी कहते हैं। आधी खांसी करना, क्योंकि हमने अभी यहाँ से उसको फोर्स लगाने के लिए प्रिपेयर किया है, एक्टिवेट किया है। तो 2 बार हफ या 3 बार हफ करने के बाद आप जब खांसी करेंगे वो कंफर्टेबल होगी, उसमें आप अपना फ्लेगम बाहर को पुश कर पाएंगे एंड थ्रो कर पाएंगे। प्रेफरेबली ये आप आइसोलेटेड सेटिंग में करें, क्योंकि आपको कफ करना है तो इट्स लाइक बेटर कि अगर जो आपका आइसोलेशन में वॉशरूम आप यूज कर रहे हैं, आप वहाँ ये करें प्रैक्टिस। तो हफ, हम सांस अंदर भर रहे हैं, कंधे रिलैक्स हैं, सांस अंदर भर रहे हैं। 1 2 3 4 ये होल्डिंग पीरियड है और अब हम हफ करेंगे। इसमें आप पेट की मूवमेंट पे फोकस करें एंड बाद में कफ आया, बिकॉज जब आपके अंदर फ्लेगम होगा, स्पूटम होगा या म्यूकस होगा, जो भी आप कह रहे हैं इसको, जो कंजेशन को स्पिट आउट करना है, उस टाइम जब आप कफ करेंगे तो इनसे ज्यादा फोर्स लगेगी, बिकॉज शी इज हेल्दी। जिनको कंजेशन का प्रॉब्लम है उसमें ज्यादा फोर्स लगेगी और उसमें साउंड भी सुनेगा, इसको चेस्ट साउंड कहते हैं। जब कंजेशन या आपका जो फ्लेगम है वो बड़ी एयर पॉकेट्स में जमा है तो साउंड कम होगा, जब वो छोटी एयर पॉकेट्स में जमा है तो साउंड ज्यादा होगा। तो ये आपको एक फीडबैक देगा कि हाँ, अगर आप एक्नॉलेज करें लंग के बारे में कि हाउ डू वी ब्रीथ वाला वीडियो चेक करें। और मैंने कल एक पिक्चर्स इन्फोग्राफिक पोस्ट किए जिसमें लंग का नॉर्मल फंक्शन एंड अफेक्टेड फंक्शन मेंशन है, तो उसमें आप देख पाएंगे कि हाँ, कहाँ लोअर पॉकेट्स हैं और कहाँ लोअर एंड स्मॉलर पॉकेट्स और कहाँ बिगर पॉकेट्स हैं। तो उस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं कि हाँ, अभी कहाँ जमा है और मुझे अभी और कितने दिन या कितनी बार ये वाला टेक्निक, जिसको हम ACBT टेक्निक कहते हैं, प्रैक्टिस करना है। सो कफिंग को और स्मूथ करने के लिए और डिपॉजिटेड फ्लेगम को थ्रो करने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल टेक्निक है। थैंक यू।